हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं तपन। मेरा चैनल टेक्निकल सर्विस हीरो में सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, हमारे चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब सिर्फ एक ही बार करना है। दोस्तों, ब्रेक एक्चुएटर व ब्रेक चेम्बर कैसे सर्विसिंग किया जाता है वो आज हम बात करेगा और दिखाएगा। दोस्तों, एक कामिंस BS4 न्यू मॉडल का गाड़ी मेरे पास आया था जो ब्रेक एक्चुएटर से हवा गिर जाता था। तो फिलहाल तो हम गाड़ी से इसको खोल के लेके आया। उसके बाद पहले ही देखिए इसको जो ब्रेक चेम्बर का 14 नंबर रिंग स्पिनर से देख के हम क्लैंप को खोला है। खोलने के बाद देखिए ब्रेक चेम्बर को 2 पीस अलग अलग हो गया। देखिए फटा हुआ आपको नज़र आ रहा है, इसका जो बाटिया फटा हुआ है किट। अभी इसको तो नया लगाएगा लेकिन इसको पूरा खोल के असेंबल करेगा। कहीं तो ये ब्रेक मारने से ब्रेक पेडल जब चाप रहा था हवा गिर रहा था, और इसे खड़ा गाड़ी में इसको भी हवा गिर रहा था। कहीं के लिए हैंड ब्रेक जब हम उठा के रखा था इसका हवा गिर जाता था। तो इसको हम अभी पूरा खोलेगा। देखिए सबसे पहले क्या किया, जो 24 नंबर नाट जो है हैंड ब्रेक का उसको ढीला करके उसका अंदर में एक पिन रहता है, वो पिन को हम खोल दें। उसका नाट को भी हम खोल दे रहा। देखिए अभी वो नाट खोल के हम निकाल दे रहा। अभी देखिए ऊपर वाला जो बोल्ट है उसको नाट खोल दिया है। एक बार अंदर में देखिए 8 नंबर एलेंकी से देखिए वो अंदर वाला जो बोल्ट है उसको भी खोला है। फिर इसका अंदर में भी 8 नंबर एलेंकी लगेगा, तो उसका ज़रिया से अंदर का भी जो बोल्ट है जिसमें हम लोग को हैंड ब्रेक काम करता है उसको हम खोलेगा। देखिए वो वाला को भी खोलेगा। तो कैसे खोलेगा, तो 8 नंबर एलेंकी छोटा पड़ता बोल के 8 नंबर एलेंकी गुटी और टी हैंडल से अंदर से देखिए घुमा रहा। देखिए जैसे घुमा के ढीला करेगा तो अंदर से खुल जाएगा। कहीं आप लोग को बाहर तरफ में नज़र आता है जो बोल्ट निकाल के रहता है, देखिए ये वाला बोल्ट है। इसको अभी खोल के हम निकाल लिया। अभी देखिए इस पर से उस पर दोनों तरफ दिखाई देगा। दोस्तों, ये तो हम आप लोग को देखा रहा जो ब्रेक एक्चुएटर कैसे ओपनिंग किया जाता है किट चेंज करने के लिए। हम अगला वीडियो में दिखाएगा जो इसको फिटिंग भी कैसे किया जाएगा। देखिए अभी आपको दिखाई दे रहा वो बोल्ट को निकाल दिया। इस पर उस पर देखिए पूरा क्लियर नज़र आ रहा। अभी हम एक सेंटर बोल्ट लेगा। देखिए अभी एक बड़ा बोल्ट सेंटर बोल्ट लिया हुआ। देखिए इस पर से उस पर हम लगा दिया सेंटर बोल्ट। उसके बाद देखिए हल्का से एक पत्ती दिया हुआ है। उसके बाद नाट देके हम इसको टाइट कर दे रहे। काहे के लिए दोस्तों, इसका बीच में एक हार्डी मोटा प्रेशर स्प्रिंग रहता है, उसको खोलना पड़ेगा। कहीं उसको खोलेगा तो पहले इसको हम अपना जोगान से इसको बांध लिया। काहे के लिए, कोई भी आदमी इसको आराम से इस प्रोसेस से काम कर सकता है। देखिए इसका बाद जो 13 नंबर बोल्ट है उसको हम खोल रहे हैं। इसमें 6 पीस 13 नंबर बोल्ट रहता है। अभी वो 13 नंबर 6 पीस नाट बोल्ट को हम खोलेगा। देखिए अभी इसको हम खोल रहा। दोस्तों, वीडियो टी कंप्लीट पूरा ही देखना है। अगर पूरा नहीं देखेगा तो आप लोग को समझ में भी नहीं आएगा। दोस्तों, वीडियो टी अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिए और बहुत बहुत शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। देखिए अभी इसको 13 नंबर जो बोल्ट है इसको हम खोल रहा। दोस्तों, किसी गाड़ी का अगर ब्रेक पेडल चापेगा तो अगर वहाँ से हवा लीकेज होगा तो इसका जो पहले ही खुला हुआ पार्ट तो उसका अंदर में जो बाटी रहता है किट तो बड़ा करके जो बाटी का तरफ देखने में है वो उसको चेंज कर देने से हो जाएगा। लेकिन खड़ा गाड़ी में अगर डायफ्राम से हवा लीकेज होगा तो इसको पूरा टोटल खोलना पड़ेगा। पहले इसका अंदर में भी किट है उसको चेंज करना पड़ता। तो ये गाड़ी में ब्रेक मारने से भी हवा लीकेज कर रहा था और खड़ा गाड़ी में तो हवा जीरो हो जाता था। देखिए अभी इसको हम खोल रहा किस तरीके से। इसको कभी भी अगर ओपन करेगा तो अपना सेफ्टी लेके ही करेगा। कहीं हम जो प्रोसेस से कर रहा इस प्रोसेस से आप लोग आराम से काम कर सकता है, इसमें कोई रिस्क नहीं है। देखिए अभी आस्ते आस्ते मेरा 13 नंबर बोल्ट सब खोल गया। इसके बाद देखिए सेंटर बोल्ट में जो नाट लगा हुआ 19 नंबर का उसको हम खोल रहा।
देखिए अभी इसको हम खोल रहा, आराम से आस्ते आस्ते इसको ढीला करेगा तो ये भी आस्ते आस्ते देखिए क्लियर हो रहा। दोस्तों इसमें हम आज दिखाएगा जैसे कैसे इसको ओपन किया जाता है। देखिए अभी अब इसको हम खोल दिया है। इसके बाद हम अगला वीडियो में दिखाएगा जो इसको फिटिंग भी कैसे किया जाएगा। देखिए फिलहाल मेरा खोल गया है। अभी देखिए इसको 3 पीस अलग अलग हो गया फिर से। और इसका अंदर में देखिए वो जो मोटा स्प्रिंग दिखाई दे रहा है, प्रेशर स्प्रिंग, ये बहुत ही हार्ड स्प्रिंग है। इसके बाद इसको हम देखिए आराम से इसको सर्विसिंग करेगा, मिट्टी का तेल से धुलाई करेगा, उसके बाद फिर नया किट लेके आएगा तो इसमें फिर फिटिंग करेगा। देखिए ये अंदर वाला पिस्टन है, पिस्टन का माथा में देखिए किट लगा हुआ है। देखिए अभी मेरा एक खुल गया, टोटल माल खोल दिया है। जो ब्रेक एक्चुएटर का अंदर में क्या क्या रहता है अभी आप लोग देख लिया, अभी आप लोग को भी पता चल जाएगा। ब्रेक एक्चुएटर फिटिंग कैसे किया जाता है, इसको किट कैसे चेंज किया जाता है, वो हम अगला वीडियो में आप लोग को दिखाएगा। दोस्तों ये रहा मेरा आज का वीडियो। अगर वीडियो टी अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए दोस्तों, और शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए। ओके बाय बाय।